है जिंदगी तू ही जुदा। दिल ने कहा था ना तड़पेगा। लोगों की जान बचाने वाले कुत्तों के बारे में सुना, पर बिल्लियाँ कभी ऐसी जानवर नहीं बन सकती जो किसी की जान बचाए। सिर्फ स्वार्थी होती है जो मुश्किल की घड़ी में जिंदा रहने के बारे में सोचती है। फिर आज क्यों पलट वो आई। तुझ में लिखा हूँ मैं, तुझसे जुड़ा हूँ मैं, तू मेरा रोग है, तू ही दवा, तू ही है क्या ये यही ना जो यूनिट 605 में रहते? क्या हुआ इन्हें? तुमने एम्बुलेंस को कॉल किया क्या? है जिंदगी तू ही जुदा। Hi viewers, thanks for watching. Hope you like it. Bye bye.